हम हैं देश के एकमात्र ग्रामीण नारीवादी न्यूज चैनल। हमारा समर्थन करें, यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करें, खबरें लाइक करें और वेबसाइट पर सदस्य बने। आज इस समय खड़े हैं हम टीकमगढ़ जिले के ब्लॉक जतारा के गांव चंदेरा में। यहाँ पर 100-150 घरों का परिवार पान की खेती करते हैं। इन लोगों का कहना है कि हम लोग कई पीढ़ियों से पान की खेती करते आ रहे हैं। पानी गिरने से लोगों की पान की खेती पूरी नष्ट हो चुकी है, जिससे किसान काफ़ी परेशान हैं। आप यहाँ पान की खेती कब से कर रहे हैं? कई पीढ़ियों से कर रहे हैं, बाप दादाओं के समय से कर रहे हैं। किस तरह से करते हैं? तो गर्मियों में अप्रैल के महीने मार्च के महीने में इसको करते हैं और फिर बड़ी पूरी साल चलता है। अरे तो बहुत मेहनत होती है, इसको तो बड़ी दिक्कत है। 3 महीना तो इसमें एक दिन में 3 बार इसमें पानी डालना पड़ता है। इससे आप लोगों को क्या इस खेती से इससे हम लोगों के पूरे परिवार का भरण पोषण होता है। हम लोगों को सब यहाँ पान बेचते हैं। तो कितने लोग करते हैं यहाँ की खेती? 200 घर है मैडम, जिसमें से 100 लोग पान की खेती करते हैं। वहाँ की पान की खेती धीरे धीरे प्रगति की मार से कम होने लगी, इसलिए और लोग बाहर मजदूरी के लिए चले गए। मेहनत तो बहुत होती है मैडम जी, बल्ली है इनको खोद के लगाना पड़ता है और वो मार्च के महीना से काम शुरू करना पड़ता है। 15-20 दिन लगते हैं इसको तैयार करने में, फिर एक एक पौधा लगाना पड़ता है। किस तरह की दिक्कत हुई अभी? जैसे आप लोग जो 4-5 दिन से मौसम ख़राब है, जो मौसम जो कोहरा पड़ा है, बारिश हुई है, इस वजह से जो पूरे पान सूख गए हैं, बिल्कुल सब नष्ट हो गए हैं। अगर ज़्यादा धूप पड़ती है तो भी नष्ट हो जाते हैं, ज़्यादा बारिश होती है तो नष्ट हो जाते हैं। जो आप देख रही हैं जैसे कि ये पूरे सूख चुके हैं। हम लोगों को सब इसी से करना पड़ता है, जैसे शादी है बहनों की, खान पीन है, बच्चों को पढ़ाना पड़ता है, सब इसी से आशा रहती है और कोई धंधा नहीं है। कब से खेती कर रहे हैं दादा? खेती खान तो हमें 60 साल हो गए। 2000 रुपये की पाई को बीज लगा। कहाँ से लाते हैं बीज? ये बीज आओ तो पैसा मंदसौर जिला से हमारे पिताजी कहते पहला, हम करने लगे। आज तक हम पढ़े हैं। इसके बाद हम बस जीव धंधो है हमारा पान की खेती को, और कोई साधन नहीं है। किस तरह का नुकसान हुआ है? इसमें तो सब नुकसान की कोई वैल्यू ही नहीं रही। गलत भाव है जो नुकसान कि मेघगत कहीं से पन में से बिल्कुल फसल बिल्कुल खड़िया थी, पूरी फसल खड़ी थी। अब अभी ही कछु में बचे हैं थोड़ी किन से, तो वे भी आज बताओ कि जीव जिला का बताया कि बिल्कुल ऐलान नहीं। कितने रुपए का बिकते हैं? और उनकी तो कोई कीमत नहीं है। कहो 200 के बिक जाए, कहो 500 के बिक जाए, 100-200 के बिक जाए, 500 के बिक जाए, 1000 के बिक जाए। इनकी कोई कीमत नहीं है, कच्चा धंधा है। जब जैसा मार्केट में आ गया वैसे बिक गया। तो आप लोग पान की खेती ही क्यों करते हैं? उसमें हम बहुत छोटे से कर रहे हैं, तो और कोई काम हमको पसंद ही नहीं है। तो इसको लेकर के आप लोगों ने कहीं शिकायत की? नहीं, यहाँ कलेक्टर के पास गए थे। कब गए थे? तहसीलदार के पास कल गए थे। तो क्या आश्वासन मिला था आप लोगों को? अभी जा करे कि हम देख लेंगे, जानकारी मुआवजा देंगे। बिल्कुल, हम लोगों ने जाके इसका निरीक्षण कर लिया है और निरीक्षण के अनुसार नुकसानी पाई है। तो जो भी हमारी RBC 6-4 के तहत जो भी प्रावधान है उसके अनुसार इनको मुआवजा राशि वितरण की जाएगी। किस तरह से? जो भी हमारी RBC 6-4 कहती है उसके अनुसार जो भी पात्र किसान होंगे उनको वितरण किया जाएगा। खबर लहरिया, आपकी खबर आपकी भाषा।